देखेंगे तो रिंगटोन कैसे चेंज करना है, कॉलर रिंगटोन, उसके बारे में आज का वीडियो है। फुल वीडियो वॉच करना, स्किप मत करना। सेटिंग्स में चले जाइए। सेटिंग्स में जाके ऊपर में जाके सर्च कर लीजिए, कॉल शो कर देगा आपको। फर्स्ट सिम का रिंगटोन चेंज करना है तो फर्स्ट का क्लिक कर लीजिए रिंगटोन पे। इसको क्लिक करके फर्स्ट वाला सिम को चेंज करना है तो फर्स्ट वाला को क्लिक करके आपको क्या रिंगटोन चाहिए वो चेंज कर सकते हैं। देखो इसमें मोबाइल का रिंगटोन सब आ जाएगा। एडिशनल रिंगटोन भी है इसमें। बेटा ये मेरा, बेटा ये मेरा प्लस वाला आइकन को क्लिक करके ये प्लस वाला आइकन को क्लिक कर लीजिए। उसके बाद नीचे सेकेंड वाला ऑप्शन को क्लिक कर लीजिए। उसके बाद डाउनलोड पर क्लिक करके आपको क्या रिंगटोन चाहिए रख सकते हैं। देख के तुझको दिल बोले हाय हाय, तेरे बिना हाल मेरा। देख के तुझको दिल बोले हाय हाय, तेरे बिना हाल मेरा। ये वाला चाहिए तो ये वाला रख सकते हैं। आपको क्या रिंगटोन का मर्जी है वो वाला रख सकते हैं आप। बेटा ये मेरा अड्डा। ನಮ್ಮ ಪಯ್ಯನ್ ನೋಡ್ನೆ ಸಾಧಾರಣమైన ನೆಚ್ಚರಾದು मैंने अभी ये वाला रिंगटोन बेटा ये लगाया है। मेरा अड्डा। इसमें और भी रिंगटोन मैं भी ये वाला अभी सेट कर लिया। डॉट पे डन पर क्लिक करना है। बेटा अभी बैक आ जाते हैं। सेकंड वाला पे दूसरा रिंगटोन लगाना है। सेकंड सिम में भी लगा सकते हैं। दो सिम में मेरे पास दो रिंगटोन लगाऊंगा। अभी ये वाला लगा, देख के तुझको दिल बोले हाय। डन पर क्लिक कर दिया। ये वाला रिंगटोन लगा दिया। गाइस रिंगटोन सेट हो गया। बैक आ जाते